जय श्री कृष्ण। आज मैं आपके लिए एक ऐसा देसी नुस्खा लाई हूँ, जो अपने घरों में नानी-दादी बड़े प्यार से तैयार करती थी और ये हमारे घर में हमेशा बना ही रहता था। ये खाँसी के लिए इतना असरदार है कि चाहे पुरानी से पुरानी खाँसी हो या गले में लगातार खराश, आराम ज़रूर मिलेगा। सामान मैंने ऊपर लिख दिया है, मात्रा भी। सभी चीज़ों को बारीक पीस कर अच्छे से मिक्स कर लें। अब इस चूर्ण को आप रोज़ सुबह और रात को आधा चम्मच गुनगुने दूध के साथ लें। बच्चों को देना हो तो मात्रा थोड़ी कम रखें, लेकिन एक जरूरी बात, अगर किसी तरह की एलर्जी हो तो डॉक्टर से पूछ कर ही ये लें। देसी नुस्खा है पर ध्यान और समझदारी से लें। स्वस्थ रहें। थैंक यू।